Hello to all class 12 students. Hi class, I believe you are doing great and we will be starting with lesson number 7, that is law of returns. Right? ये chapter में हम ये पढ़ने वाले हैं कि production क्या होता है and क्या optimum production है और हम जब production करना start करते हैं तो उसके ऊपर हमें returns किस तरीके से मिलने शुरू होते हैं. तो let's we'll be starting with your concept of production. We know that goods and services satisfy our wants. We know that goods and services satisfy our wants. We need goods and services to satisfy our wants. अब goods and services का production जब होगा, then we'll have the production of goods and services. Then only we are going to satisfy the need, the requirement of the people. All right. So we know that the different kinds of goods are produced and different kinds of services are also produced in order to cater the needs of different kinds of people. So this is basically is what production. Production is what basically the conversion or the transformation of raw material into the finished goods is what is your production. Right? Now we'll be moving with production function. अब production function के बारे में बात करें तो production function क्या है? Production function ये कहता है कि what will be the what combination of labor and the fixed capital we are going to put so as to get the desired output. हमारा जो desired output है कि हाँ हमको इतना kg products बनाने हैं या इतनी units of goods बनाने हैं, तो उसके लिए what is going to be the combination or ratio of labor and capital. So production function के definition बोले, a production function shows the maximum quantity of commodity that can be produced. Production function, what I say, the production function book में भी दिया हुआ, I'm reading it from the book. A production function shows the maximum quantity, production function shows the production function shows the maximum quantity of a commodity that can be produced, quantity of a commodity that can be produced. आप उनको produce कर सकते हैं किससे? Can be produced per unit of time with the given amount of inputs. With the given amount of ठीक है. तो प्रोडक्शन फंक्शन क्या कह रहा है? प्रोडक्शन फंक्शन ये कह रहा है कि कितने अमाउंट इनपुट से आप क्या कर सकते हो, पर्टिकुलर या डिजायर्ड अमाउंट ऑफ आउटपुट बना सकते हो. या आपको प्रोडक्शन फंक्शन की डेफिनेशन तो मैंने आपकी बुक से बोली है. देयर इज वन मोर डेफिनेशन जो कि आपकी बुक में भी गिवन होगी या बहुत सारी बुक्स में गिवन है. वो कहती है प्रोडक्शन फंक्शन इज द फंक्शनल रिलेशनशिप बिटवीन द डिजायर्ड आउटपुट एंड द इनपुट. राइट? सो अनदर डेफिनेशन इज गोइंग टू बी production function is the functional relationship between desired output and input. ठीक है. तो प्रोडक्शन फंक्शन क्या है? एक डिजायर्ड आपका जो भी आउटपुट है, आप जितना भी डिजायर कर रहे हो कि आउटपुट मेरा इतना बन जाए, तो उसको लेकर के आपका इनपुट्स क्या रहेंगे, तो वो आपका क्या प्रोडक्शन फंक्शन है. तो प्रोडक्शन फंक्शन इज द फंक्शनल रिलेशनशिप बिटवीन द डिजायर्ड आउटपुट एंड द इनपुट. आप कितना इनपुट डालोगे कि आपको डिजायर्ड आउटपुट मिल जाएगा. तो ये आपका क्या है? प्रोडक्शन फंक्शन की डेफिनेशन है. प्रोडक्शन फंक्शन की दो डेफिनेशन आई हैव टोल्ड यू राइट नाउ. ठीक है. तो प्रोडक्शन फंक्शन की ये दो डेफिनेशन से पहले कह रहा है प्रोडक्शन फंक्शन शोज द मैक्सिमम क्वांटिटी ऑफ अ कमोडिटी that can be produced with the given amount of input. तो जो भी आपका given amount of input है, उससे आप कितना maximum और best output बना सकते हो. यहाँ पे maximum word का use किया गया है. Then production function की जो दूसरी definition वो कहती है, production function is the functional relationship between the desired output and input. Right? So अगर mathematically इसको दिखाए, तो production function क्या हो गया? Quantity जो आपको x की बनानी है, ठीक है, उसका function हम बता रहे हैं l and k. So l stands for labor. That is variable output and K stands for capital. So arithmetically, अगर हम इसको production function को show करना है, तो हम कैसे show कर रहे हैं? That
क्वांटिटी ऑफ एक्स, जो भी क्वांटिटी ऑफ एक्स आपको बनानी है, ऊपर एफ स्टैंड्स फॉर फंक्शन, लेबर एंड कैपिटल. लेबर स्टैंड्स फॉर वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है? वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन इज दैट फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन विच कैन बी वेरीड, विच कैन बी चेंज अकॉर्डिंग टू द चेंज इन आउटपुट. अगर आपको आउटपुट बढ़ाना है तो आप वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन को बढ़ा सकते हैं, जैसे कि लेबर हो गया, रॉ मटेरियल हो गया, ठीक है. वेयर एज कैप के जो है वो क्या है, कैपिटल है या फिक्स्ड फैक्टर है, फिक्स्ड फैक्टर भी इसे कह सकते हैं. तो इसको आप क्या कर सकते हो, जल्दी से बढ़ा नहीं सकते हैं, ठीक है. तो इस चैप्टर में बेसिकली आप क्या पढ़ने वाले, प्रोडक्शन के बारे में पढ़ने वाले हो. प्रोडक्शन फंक्शन आपको समझाया गया है, द फंक्शनल रिलेशनशिप बिटवीन द डिजायर्ड आउटपुट एंड द इनपुट. आप कितना इनपुट लगाओगे कि आप डिजायर्ड आउटपुट पा सको, ठीक है. अब हम पढ़ेंगे दो तरह के प्रोडक्शन फंक्शंस, राइट. वी आर गोइंग टू रीड अबाउट नेचर ऑफ द प्रोडक्शन फंक्शन. सो हाउ आउटपुट वेरीज विद द चेंज इन क्वांटिटी. सो देयर आर बेसिकली टू टाइम पीरियड्स. देयर आर बेसिकली व्हाट, टू टाइम पीरियड्स होते हैं. वन इज शॉर्ट रन, वन इज लॉन्ग रन. अगर प्रोडक्शन फंक्शन के बारे में बात करें तो प्रोडक्शन फंक्शन को दो टाइम्स के हिसाब से बांट सकते हैं. व्हाट इज लॉन्ग रन, शॉर्ट रन एंड अनदर वन इज लॉन्ग रन. अब क्या है, शॉर्ट रन और लॉन्ग रन के हिसाब से हमें इस चैप्टर में आगे भी पढ़ना है. तो शॉर्ट रन उतना समय होता है कि इस समय में आप क्या कर सकते हो, अपने फिक्स कैपिटल को नहीं बढ़ा सकते, आपके जितने भी इनपुट्स है, ठीक है. पहले तो हम शॉर्ट रन के बारे में पढ़ेंगे, ड्रॉइंग को मिटा देते हैं. शॉर्ट रन के बारे में पढ़ने से पहले आप ये समझिए कि जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, वो दो तरह के होते हैं, ठीक है. एक होते हैं वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. दूसरा होता है फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. नाउ फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन और वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन के बीच में क्या अंतर है, पहले ये समझना बहुत जरूरी है, तब हम जाके शॉर्ट रन के बारे में या लॉन्ग रन के बारे में वी कैन रीड. सो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन दो तरह के हैं, वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन और फिक्स फैक्टर प्रोडक्शन. नाउ वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन क्या कहता है, वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन मतलब है कि वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन आपका चेंज हो सकता है, चेंज अकॉर्डिंग टू व्हाट, अकॉर्डिंग टू आउटपुट, अकॉर्डिंग टू आउटपुट. मतलब जैसे जैसे आपका आउटपुट बढ़ेगा या घटेगा, वैसे वैसे आपका वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन भी बढ़ेंगे या घटेंगे. मतलब वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन को आप वेरिएबल इनपुट्स भी कह सकते हो. तो वेरिएबल इनपुट में आपके आता है लेबर या रॉ मटेरियल. अगर आपको प्रोडक्शन बढ़ाना है तो आपको लेबर भी बढ़ाना पड़ेगा, इनपुट भी बढ़ाने पड़ेंगे, रॉ मटेरियल भी बढ़ाना पड़ेगा. अगर आपको अपना प्रोडक्शन घटाना है, इफ यू आर यू नीड टू रिड्यूस योर प्रोडक्शन, देन इन दैट केस व्हाट यू आर गोइंग टू डू, यू आर गोइंग टू रिड्यूस योर वेरिएबल फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन आल्सो. दैट इज योर वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन दो है, एक है आपका लेबर और दूसरा है आपका रॉ मटेरियल, राइट. So always remember there are two factors of production, variable and fixed. I'm telling you about the variable factor of production. Variable factor of production वो factor of production होता है जिसको आप घटा या बढ़ा सकते हो short run में. इनको आप जल्दी से जल्दी छोटे से छोटे समय में आप घटा और बढ़ा सकते हो. आप घटाओगे कब variable factor of production को, आप variable factor of production को तब घटाते हो जब आपको क्या करना हो, जब आपको अपना production क्या हो, घटाना या बढ़ाना हो. अगर आपको प्रोडक्शन बढ़ाना है तो आप अपना लेबर बढ़ाएंगे, अगर आपको अपना प्रोडक्शन घटाना है तो आप अपना लेबर भी घटा देंगे या रॉ मटेरियल भी घटा देंगे. तो वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन की खास बात यह है, अभी वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन की खास बात क्या है कि वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कैन बी चेंज इन शॉर्ट रन. एग्जाम्पल आर लेबर एंड रॉ मटेरियल. तो दो तरह के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन एंड
फिक्स फैक्टर प्रोडक्शन, तो फिक्स वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन को आप शॉर्ट टर्म में घटा या बढ़ा सकते हो। अगर आपको प्रोडक्शन बढ़ाना है तो आप वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन को भी बढ़ा देंगे, मतलब लेबर भी बढ़ा देंगे एंड रॉ मटेरियल भी बढ़ा देंगे। अगर आपको फैक्टर आपको आउटपुट्स को घटाना है तो अपना वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन को भी घटा देंगे, मतलब लेबर को भी घटा देंगे और रॉ मटेरियल को भी घटा दोगे। ठीक है, नाउ वेयर एज फार एज फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन आर कंसर्न, फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन आर कंसर्न, फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के केस में क्या होगा, फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के केस में, सो व्हाट इज हैपनिंग हियर, इस केस में शॉर्ट रन में हम क्या करते हैं, वेरिएबल फैक्टर को चेंज कर सकते हैं, लेकिन फिक्स फैक्टर की जो खास बात होती है वो ये होती है कि इट कैन नॉट बी चेंज इन शॉर्ट रन। हम फिक्स फैक्टर को शॉर्ट रन में चेंज नहीं कर सकते। फिक्स फैक्टर के एग्जांपल्स क्या हो सकते हैं, फैक्ट्री हो सकती है, बिल्डिंग हो सकती है, मशीनरी हो सकती है, तो वो सारी चीजें जिनकी लाइफ बहुत लंबी होती है और जिनमें बहुत ज्यादा पैसा लगता है वो सारे फिक्स फैक्टर्स होते हैं। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात है समझने के लिए दैट इन शॉर्ट रन द वेरिएबल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन कैन बी चेंज्ड, इसलिए वो वेरिएबल कहला रहा है, बट इन शॉर्ट रन वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्ट फिक्स फैक्टर प्रोडक्शन कैन नॉट बी चेंज, उसको आप चेंज बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो। अब ऐसे क्यों होता है, ऐसे इसलिए होता है कि फिक्स फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन इजिली आपके अवेलेबल नहीं होते। फिक्स फैक्टर प्रोडक्शन होते हैं मशीनरी, बिल्डिंग्स, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज, प्लांट्स, इनको खरीदने में, इनको बनाने में बहुत समय लग जाता है जो कि शॉर्ट रन में नहीं हो पाता है। शॉर्ट रन इतना छोटा समय होता है कि उसमें आप सिर्फ वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन को चेंज कर सको। फिक्स फैक्टर प्रोडक्शन चेंज होते हैं तो वो लॉन्ग रन में होते हैं, ना कि शॉर्ट रन में। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। नाउ वी वर रीडिंग अबाउट, ये तो हमने पढ़े दो तरह के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन, फिक्स फैक्टर प्रोडक्शन। वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन आई टोल्ड यू, वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन कैन वेरी इन शॉर्ट रन, बट फिक्स वेरिएबल फैक्टर प्रोडक्शन कैन नॉट वेरी इन शॉर्ट रन। ठीक है, तो अब हम शॉर्ट रन के बारे में बात करें तो शॉर्ट रन क्या है, शॉर्ट रन रेफर्स टू पीरियड टाइम ड्यूरिंग विच, रेफर्स टू पीरियड ऑफ टाइम इन विच ओनली वेरिएबल फैक्टर्स कैन बी चेंज्ड, राइट। आपका शॉर्ट टर्म में क्या होता है, सिर्फ वेरिएबल फैक्टर को चेंज किया जा सकता है एंड फिक्स फैक्टर्स कैन नॉट बी चेंज, फिक्स फैक्टर्स को आप चेंज नहीं कर सकते हो। बल्कि लॉन्ग पीरियड क्या है, लॉन्ग रन क्या है, लॉन्ग रन रेफर्स टू पीरियड, इस पीरियड में क्या होगा, दिस इज द पीरियड इन विच ऑल द फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कैन बी चेंज्ड। तो यहां पे क्या है, सारे के सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को चेंज किया जा सकता है। क्यों ऐसा, क्यों, क्योंकि ये समय होता ही इतना लंबा है, लॉन्ग रन होता ही इतना लंबा है कि इसमें आपको अगर बिल्डिंग बनानी है तो आप बिल्डिंग भी बना सकते हो, आपको फैक्ट्री बनानी है तो फैक्ट्री भी बना सकते हो, आपको अगर छोटे छोटे काम करना है वो भी कर सकते हो, बड़े से बड़ा काम करना है तो वो भी कर सकते हो। ठीक है, तो दो तरह के रन होते हैं, शॉर्ट रन एंड लॉन्ग रन। शॉर्ट रन क्या है, वो समय पीरियड है, टाइम पीरियड है जिसमें सिर्फ वेरिएबल फैक्टर को चेंज किया जा सकता है, फिक्स्ड फैक्टर को चेंज नहीं किया जा सकता। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि आपका शॉर्ट रन में ऑल फैक्टर्स आर डिवाइडेड टू टू पार्ट्स, फैक्टर्स आर वेरिएबल एंड फिक्स्ड। दो तरह के फैक्टर्स होते हैं शॉर्ट रन में, वेरिएबल एंड फिक्स। वेरिएबल को आप चेंज कर सकते हो, फिक्स को आप चेंज नहीं कर सकते हो शॉर्ट रन में, क्योंकि शॉर्ट रन बहुत ही छोटा समय होता है कि हम बड़े बड़े काम कर सके। बल्कि लॉन्ग रन में क्या होता है, सारे के सारे फैक्टर्स चेंज हो सकते हैं, चाहे वो वेरिएबल है चाहे वो फिक्स है, तो सारे के सारे क्या हो गए, वेरिएबल हो गए। हियर ऑल फैक्टर्स आर वेरिएबल। ठीक है, यहाँ पे फिक्स फैक्टर नाम की कोई चीज ही नहीं है। फिक्स इसलिए नहीं है क्योंकि हर चीज यहाँ पे चेंज की जा सकती है, बढ़ाई जा सकती है, घटाई जा सकती है।
कि समय ही क्या है, ये समय लॉन्ग क्या है, बहुत लंबा समय होता है. तो लॉन्ग रन इज अ पीरियड ड्यूरिंग विच द साइज ऑफ द प्लांट कैन बी चेंज. दस ऑल द फैक्टर्स आर वेरिएबल इन लॉन्ग रन, मीनिंग दैट देयर क्वांटिटी कैन बी चेंज्ड इजीली. इसलिए लॉन्ग रन में हम बोलते हैं कि सारे के सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या है, वेरिएबल है, बल्कि ऐसा शॉर्ट रन के केस में नहीं होता है. राइट, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है. तो अगर मैं आपसे बोलूँ कि शॉर्ट रन क्या है, तो आप बोलोगे शॉर्ट रन वो टाइम पीरियड है जिसमें दो तरह के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, फिक्स फैक्टर्स एंड वेरिएबल फैक्टर्स. वेरिएबल फैक्टर्स को चेंज किया जा सकता है शॉर्ट रन में, एक एग्जाम्पल है लेबर एंड रॉ मटेरियल. एंड शॉर्ट रन में फिक्स फैक्टर्स को चेंज नहीं किया जा सकता. अब क्यों नहीं चेंज किया जा सकता? बिकॉज समय ही इतना कम होता है कि हम फिक्स फैक्टर्स का अरेंजमेंट नहीं कर पाते हैं. फिक्स फैक्टर्स वो फैक्टर्स होते हैं जो बहुत महंगे होते हैं और इनको बनाने में बहुत टाइम लगता है, जैसे कि फैक्ट्री, बिल्डिंग, प्लांट, मशीनरी, इनके अरेंजमेंट्स में बहुत टाइम लगते हैं. और लॉन्ग रन क्या होता है? लॉन्ग रन वो टाइम पीरियड होता है जिसमें आप क्या कर सकते हो, सिर्फ जिसमें आप कोई भी फैक्टर को चेंज कर सकते हो, चाहे वो वेरिएबल है चाहे वो फिक्स्ड है. तो यहाँ पे सारे के सारे फैक्टर्स को जब चेंज किया जा सकता है, बढ़ाया घटाया जा सकता है, तो सब क्या होंगे? वेरिएबल होंगे. तो यहाँ पे फिक्स फैक्टर नाम की कोई चीज ही नहीं है. ये 8-8, 9-9, 10-10 साल का समय होता है लॉन्ग रन, जिसमें आप बिल्डिंग का अरेंजमेंट भी कर सकते हो, लेबर का अरेंजमेंट भी कर सकते हो, मतलब छोटे से छोटे अरेंजमेंट लेकर के बड़े से बड़े अरेंजमेंट तक किए जा सकते हैं. तो ये हो गया आपके दो तरह के रन, दैट इज लॉन्ग रन एंड शॉर्ट रन. ठीक है, अब जो लॉन्ग रन और शॉर्ट रन है, इसी के हिसाब से हमने आगे जाके क्या पढ़ने हैं, प्रोडक्शन फंक्शंस पढ़ने हैं. तो चलो, आई बिलीव कि इतना आपके लिए भी बहुत रहेगा. इस केस में हमने क्या पढ़ा कि प्रोडक्शन क्या होता है वो आपको मालूम है. प्रोडक्शन बेसिकली क्या है? प्रोडक्शन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज इज बेसिकली द मैन्युफैक्चरिंग. इट इज द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ रॉ मटेरियल इनटू द फिनिश्ड गुड्स. ये तो आपका प्रोडक्शन हुआ. प्रोडक्शन किया क्यों जाता है? ताकि लोगों की वांट्स, उनकी डिजायर्स, उनकी डिमांड्स को पूरा किया जा सके. ठीक है, और इसके लिए हमें प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्शन करना पड़ता है. अब प्रोडक्शन करने के क्या तरीके हैं? प्रोडक्शन करने का तरीके के तरीका पढ़ने से पहले हमको समय पढ़ना पड़ता है कि प्रोडक्शन दो समय में हो सकता है, एक शॉर्ट रन में हो सकता है, एक लॉन्ग रन में हो सकता है. तो शॉर्ट रन में हम जिस तरह के प्रोडक्टिव फैक्टर प्रोडक्शन यूज करते हैं वो दो तरह के होते हैं, वेरिएबल एंड फिक्स्ड. बल्कि लॉन्ग रन में हमारे पास सारे के सारे क्या होते हैं? वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं. हम बोल रहे हैं सारे के सारे वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि सारे के सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को चेंज किया जा सकता है, मतलब बढ़ाया या घटाया जा सकता है लॉन्ग रन में. नो, वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, व्हाई वी आर इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग द इनपुट्स, वेरिएबल फैक्टर, फिक्स फैक्टर, हम बढ़ा और घटा क्यों रहे? हम बढ़ाते और घटाते इसलिए ताकि हम प्रोडक्शन को भी बढ़ा और घटा सके. अगर हमें प्रोडक्शन ज्यादा करना होता है तो हम अपने इनपुट्स को बढ़ा देते हैं, अगर हमें प्रोडक्शन को कम करना होता है तो हम अपने इनपुट्स को घटा देते हैं. तो बेसिकली इस बिफोर रीडिंग टू दिस चैप्टर और बिफोर अंडरस्टैंडिंग दिस चैप्टर, इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड सर्टेन बेसिक टर्मिनोलॉजी, सर्टेन बेसिक कॉन्सेप्ट्स, विच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और विच इज गोइंग टू हेल्प यू आउट इन ग्रेट डील इन अंडरस्टैंडिंग दिस चैप्टर. So here we have studied about production function. Production function is the functional relationship between input and output. Input और output के बीच में जो relationship है वो आपका production function है. अब फिर दो run के हिसाब से हम इनको पढ़ेंगे, short run and long run. Short run production function हम अलग तरह से पढ़ेंगे and long run production function हम अलग तरीके से पढ़ेंगे. Alright children, so this was basically the introduction of lesson number 7, that was law of returns, returns to scale and returns to factors. पूरे chapter का नाम है and we are going to move forward with the chapter in the next video, and I believe that this much part is very very clear to you. So soon I'll be seeing you in the next video. Till, take care of yourself, stay at home and stay healthy, children.